नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन जिंजीबर्ग के बारे में जानकारी दूंगा और कुछ बातें बताऊंगा। तो मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। जिंजीबर्ग या जिंगीबर्ग ये प्लांट किंगडम की मेडिसिन है और ये अदरक से बनती है, मतलब जिंजर से बनती है। दोस्तों ये बहुत ही अच्छी, बहुत ही इफ़ेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। खांसी के लिए, सर्दी के लिए, पेट अगर आपका ख़राब रहता है, गैस बनती है बहुत ज़्यादा, उसके लिए, और अगर आपको यूरिन संबंधित प्रॉब्लम है तो उसके लिए। दोस्तों सबसे पहले जानते हैं इसका एक्शन कि यह हमारे शरीर पर असर कहाँ पर करती है और क्या करती है। उसके बाद मैं इसके साइन एंड सिम्टम्स, लक्षण बताऊंगा कि आपके शरीर में कौन कौन से लक्षण होंगे तब आपको ये जिंजीबर्ग मेडिसिन लेनी है। और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन कौन सी बीमारी में लेनी है, किस पोटेंसी में लेनी है, कैसे आप ले सकते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं इसका एक्शन कि ये हमारे शरीर पर असर कहाँ पर करती है और क्या करती है। जिंजीबर्ग हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट मतलब श्वसन तंत्र पर असर करती है, और जब कभी आप अदरक खाते हैं तो काफ़ी गर्माहट देता है वो हमारे शरीर को। तो ये भी गर्माहट देता है हमारे लंग्स को, और जो लंग्स में म्यूकस जमा हुआ होता है वो ईज़िली आराम से निकल जाता है। तो बहुत ही अच्छा एक्सपेक्टोरेंट है, इससे म्यूकस कफ बहुत अच्छे से और बहुत ईज़िली निकलता है। और साथ ही साथ जो थ्रोट में इन्फेक्शन होता है, जो सॉर थ्रोट की प्रॉब्लम होती है, जो टॉन्सिलाइटिस की प्रॉब्लम होती है खासकर ठंडी में, उसको ये जल्दी से जल्दी ठीक करता है। दोस्तों ये पेट में असर करती है और एसिडिटी को ये ठीक करती है, गैस को बनने नहीं देती, और अगर आपको गैस बहुत ज़्यादा बन गई है तो गैस पास होने में भी मदद होती है अगर आप जिंजीबर्ग लेते हैं। दोस्तों ये था इसका एक्शन। अब चलते हैं साइन एंड सिम्टम्स, लक्षण की तरफ। जिंजीबर्ग का पेशेंट बहुत ज़्यादा थका हुआ, बहुत ज़्यादा मायूस और बहुत ज़्यादा वीक रहता है। ठंडी में उसकी प्रॉब्लम बढ़ जाती है, विंटर सीज़न में उसकी प्रॉब्लम बढ़ जाती है। उसे कफ बहुत ज़्यादा बनने लगता है, सांस लेने में तकलीफ़ होने लगती है और पेट की समस्या भी हो जाती है, गैस की भी समस्या बढ़ जाती है। दोस्तों सबसे पहले मैं नाक से शुरुआत करूंगा। तो अगर आप जिंजीबर्ग के पेशेंट हैं तो नाक की तकलीफ़ ठंडी में, विंटर सीज़न में बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और नाक बिल्कुल भारी भारी सी रहेगी, नाक बिल्कुल सूखी सी रहेगी, अंदर पूरा म्यूकस भरा हुआ रहेगा, सांस लेने में तकलीफ़ होगी। इसी सब के कारण आपकी नाक बहुत खुजलाएगी तो आप बार बार वहाँ पर उंगली आपकी जाएगी और आप नाक से कुछ निकालने की कोशिश करेंगे लेकिन निकलेगा नहीं, बहुत ज़्यादा ड्राई होगा और सांस लेने में भी तकलीफ़ होगी। दोस्तों जिंजीबर्ग का पेशेंट जो भी खाता है उसे किसी भी चीज़ का टेस्ट नहीं महसूस होता, टेस्टलेस लगता है। जो भी खाता है उसे टेस्ट समझ में नहीं आता खाने का, बहुत खाना अजीब सा लगता है, टेस्टलेस लगता है। हमें भी ऐसा कभी कभी लगता है, जब हम बीमार होते हैं तो हमें खाने का स्वाद समझ में नहीं आता है। तो वही चीज़ उसे हमेशा महसूस होती रहेगी और पेट ऐसा लगेगा जैसे पेट में बिल्कुल पत्थर भरे हुए हों, बहुत ज़्यादा गैस बनेगी। दोस्तों उसकी जो गैस है वो ख़राब पानी पीने के कारण और ख़राब खाने के कारण बहुत ज़्यादा बढ़ती है। दोस्तों ऐसे पेशेंट्स को एसिडिटी की भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है और जो भी खाना है वो ऊपर की तरफ चला आता है और डकारें भी बहुत ज़्यादा आती हैं, गले में खट्टापन भी बहुत ज़्यादा लगता है। दोस्तों अगर आप बहुत ज़्यादा खाना खा के आपको गैस बहुत ज़्यादा बनती है और बहुत ज़्यादा प्यास लग रही है तो जिंजीबर्ग बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। आपने अगर दूषित पानी पिया है, ख़राब पानी पिया है या ख़राब खाना खा लिया है, आपको फूड पॉइजनिंग हो गई है और लूज़ मोशंस बहुत ज़्यादा होने लगे हैं, पेट बहुत ज़्यादा मुरेड़ने लगा है, जिंजीबर्ग बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। और बहुत ज़्यादा कफ के कारण और साथ ही साथ गैस बनने के कारण अगर आपको बार बार हिचकी आती है, जिंजीबर्ग बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों अब चलते हैं यूरिनरी सिस्टम की तरफ। दोस्तों आपका पेशाब बहुत ज़्यादा पीला होता है, उसमें काफ़ी बदबू है, आपको बार बार जाना होता है और जलन बहुत ज़्यादा है। साथ ही साथ जब आप पेशाब करते हैं तो पेशाब के बाद 1-2 बूंद और निकलती है और उसके साथ साथ आपको हल्की सी दर्द है, मतलब यूरिन इन्फेक्शन है। तो जिंजीबर्ग बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों ये मेल्स के लिए भी बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। अगर
उनकी इच्छाएं कम होने लगी हैं या ख़त्म सी हो गई हैं, या प्री मैच्योर एजुकेशन, एरेक्टाइल डिस्फंक्शन की प्रॉब्लम है, तो आप ये जिंजीबर्ग मदर टिंचर ले सकते हैं। लास्ट में सबसे इम्पॉर्टेंट हम श्वसन तंत्र की बात करते हैं, रेस्पिरेटरी ट्रैक की बात करते हैं। तो ठंडी आ गई है और ठंडी में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम गला बैठ जाता है। तो हॉर्सनेस के लिए जिंजीबर्ग बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। अगर ठंडियों में आपका गला बैठ जाता है तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है दोस्त। साथ ही साथ अगर आपके गले में बहुत ज़्यादा खराश हो, गला दर्द करे और उसके बाद कफ बनना चालू हो जाए और कफ लंग्स में बहुत ज़्यादा भरा हो, खांसी आ रही हो और खांसी में कफ भी आ रहा हो और सूखी खांसी भी आ रही हो, जिंजीबर्ग बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। लास्ट में बहुत तेज़ आवाज़ के साथ खांसी आए और बहुत थोड़ा सा म्यूकस, बिल्कुल चिपचिपा सा पीला सा म्यूकस निकले, तो बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है जिंजीबर्ग दोस्तों ये थे जिंजीबर्ग के सिम्टम्स। अब चलते हैं कि हमें जिंजीबर्ग कौन कौन सी बीमारी में लेनी है और कैसे लेनी है। तो सबसे पहले मैं खांसी से ही शुरुआत करूंगा। अगर आपके गले में हॉर्सनेस बहुत ज़्यादा है, भारी पड़ गई है आपकी आवाज़ और कफ बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो जिंजीबर्ग मदर टिंचर का आप उपयोग करिए। 20 बूंद आधे कप गुनगुने पानी में। याद रखिएगा कि गुनगुना पानी होना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। अगर गुनगुने पानी में लेंगे तो जिंजीबर्ग बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है और बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। तो 20 बूंद आधे कप गुनगुने पानी में जिंजीबर्ग मदर टिंचर डालिए, उसको आप आधे आधे घंटे में लीजिए, लगातार एक दिन पूरा आधे आधे घंटे में लीजिए। शाम तक आपके जो गले की खराश है वो ठीक हो जाएगी और अगर म्यूकस की प्रॉब्लम है वो भी ठीक हो जाएगी। अगर आपको खांसी की समस्या है तो 2 से 3 दिन तक आपको ये मेडिसिन लेनी है, खांसी की समस्या भी आपकी ठीक हो जाएगी। तो एक दिन आप आधे आधे घंटे से ले लीजिएगा और दूसरे दिन आप 2 से 3 घंटे में एक बार जिंजीबर्ग मदर टिंचर आप थोड़े से गुनगुने पानी के साथ ले लीजिएगा। दूसरे तीसरे दिन आपकी पूरी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। साथ में आप जस्टिशिया मदर टिंचर का भी उपयोग कर सकते हैं। जस्टिशिया मदर टिंचर 20 बूंद आधे कप गुनगुने पानी में दिन में 3 से 4 बार लीजिए जिंजीबर्ग मदर टिंचर के साथ, और अच्छे रिजल्ट्स आपको खांसी में, सर्दी में मिलेंगे। दोस्तों बच्चों का नाक जो है वो बंद हो जाता है खासकर ठंडियों में और ड्राई बहुत ज़्यादा होता है, उसके लिए भी आप जिंजीबर्ग दे सकते हैं। बच्चों को मदर टिंचर पसंद नहीं होती क्योंकि अदरक है, थोड़ा सा गले में लगता भी है, हल्का सा कड़वा भी है, तो आप 6 CH पोटेंसी में बच्चों को दे सकते हैं। 2 बूंद सुबह दे दीजिए 1 चम्मच पानी के साथ, 2 बूंद दोपहर में दे दीजिए, 2 बूंद शाम को दे दीजिए और 2 बूंद रात में दे दीजिए। बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन। अब चलते हैं कि अगर आपको पेट संबंधित प्रॉब्लम है तो जिंजीबर्ग किस पोटेंसी में लेना है। दोस्तों जिंजीबर्ग 6 CH पोटेंसी में पेट संबंधित प्रॉब्लम्स के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। मैंने ऐसा देखा है कि मदर टिंचर में अगर आप जिंजीबर्ग लेते हैं तो रिजल्ट्स पेट संबंधित खासकर एसिडिटी और गैस में आपको नहीं मिलते, तो 6 CH पोटेंसी में आप यूज़ करिए। 2 बूंद सुबह आप डायरेक्टली टंग में 2 बूंद पीजिए, उसके बाद 2 बूंद दोपहर में, 2 बूंद शाम को और 2 बूंद रात में। ये मेडिसिन आप 10 से 15 दिन तक लीजिए लगातार, आपकी गैस की प्रॉब्लम, एसिडिटी की प्रॉब्लम पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी। बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है पेट संबंधित समस्याओं के लिए। अब चलते हैं कि अगर आपको पेशाब संबंधित समस्याएं हैं, पेशाब बार बार होती है, पेशाब पीली होती है, पेशाब में बहुत ज़्यादा जलन है, यूरिन इन्फेक्शन की प्रॉब्लम है, तो आप ये मेडिसिन कैसे लें। फिर से जिंजीबर्ग मदर टिंचर का उपयोग करना है 20 बूंद आधे कप पानी में। इस बार आप गुनगुना भी रख सकते हैं और ठंडा पानी भी रख सकते हैं। मैं तो यही रिकमेंड करूंगा कि थोड़ा सा गुनगुना पानी होगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो जिंजीबर्ग मदर टिंचर 20 बूंद आधे कप गुनगुने पानी में दिन में 3 बार लीजिए, सुबह, दोपहर, शाम। ये मेडिसिन कम से कम 15 दिन तक लीजिए। अगर क्रॉनिक यूटीआई की समस्या है, बार बार आपको पेशाब में समस्या होती रहती है, तो 3 से 4 महीने भी आप ये मेडिसिन ले सकते हैं, लेकिन 15 दिन में आपकी प्रॉब्लम में काफ़ी आराम लग जाता है। धीरे धीरे ये प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। यूटीआई पे मेरा वीडियो भी है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक देता हूँ, तो ज़रूर आप देख लीजिएगा। लास्ट में अगर आपको प्री मैच्योर एजुकेशन, एरेक्टाइल डिस्फंक्शन या आपकी इच्छा बिल्कुल भी नहीं होती है, आप मेल हैं, तो आपको जिंजीबर्ग मदर टिंचर का उपयोग करना है 20 बूंद आधे कप पानी में दिन में 2 बार, सुबह और शाम को। साथ में जिनसेंग मदर टिंचर का भी उपयोग करिएगा 20 बूंद आधे कप पानी में दिन में 2 बार। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको
मिलते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये थी जिंजीबर्ग मदर टिंचर, जो कि होम्योपैथी में मैं लगातार खांसी के पेशेंट्स को देता हूँ अपने क्लिनिक में, सर्दी के पेशेंट्स को देता हूँ अपने क्लिनिक में, और कभी कभी गैस के पेशेंट्स को भी मैं देता हूँ। बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स सर्दी खांसी और ख़ासकर जो ठंडी की प्रॉब्लम्स होती हैं उसमें जिंजीबर्ग मदर टिंचर देती है। तो ज़रूर इसका उपयोग करके देखिएगा, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे दोस्तों। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया तो उसको दबाना बिल्कुल मिलेगा। यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही नॉलेजेबल होम्योपैथिक रिलेटेड डिसीज़ रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। अगर आपको इस तरह की बीमारी है तो मेरे चैनल में जाके बीमारी के बारे में जान सकते हैं, उसकी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जान सकते हैं। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन दी गई, तो अपने फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट में ज़रूर इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों नीचे कमेंट सेक्शन है तो मैसेज ज़रूर करिएगा। दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मिलेगा। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, थैंक यू सो मच, बाय।